أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم أمطرنا بالهدى. محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ تمام حضرات اور خواتین بخیر و عافیت ہوں گے اور آپ سب لوگوں کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو تمام تر مشکلات سے بیماریوں سے محفوظ رکھے. آج کے اس درس کو شروع کرنے سے پہلے بہرحال دو مناسبتیں ہم لوگ کے آس پاس ہیں. ایک مناسبت گزر گئی ہے کہ جو امام جواد علیہ الصلاۃ والسلام یعنی ہمارے اور آپ کے نویں امام امام محمد تقی علیہ السلام کی شہادت تھی کہ جو جس کا دن آج تھا. اور ایک بہت ہی مبارک دن ہے وہ پہلی ذلحج کا دن ہے, پہلی عید ہے کہ جس دن امام علی علیہ السلام اور جناب سیدہ سلام علیہ کی شادی ہوئی تھی. یہ دونوں کے دونوں کہہ سکتے ہیں کہ جو مناسبتیں ہیں یہ ہمارے لیے باعث درس ہیں. امام جواد علیہ الصلاۃ والسلام یعنی آپ کے اور ہمارے نویں امام, ان کی زندگی ہم سب لوگوں کے لیے ایک جوان ہونے کی حیثیت سے بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے. امام جواد علیہ الصلاۃ والسلام 9 سال کی عمر میں اور ایک تاریخ کے مطابق 7 سال کی عمر میں امام بن گئے تھے اور 25 سال کی عمر میں آپ کی شہادت ہو گئی تھی. تو آپ لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے علاوہ جتنے بھی امام ہیں ان سب کے درمیان سب سے جوان امام جو ہوا کرتے تھے وہ امام جواد علیہ السلام. جتنے بھی سادات اس وقت موجود ہیں ان سب میں اکثر سادات امام محمد تقی علیہ السلام تک جا کر ان کی نسل ملتی. اکثر ایسے ہیں یعنی اکثر لوگ یا رضوی ہیں یا تقوی ہیں, یہ سب لوگ وہاں پر جا کر ان کی نسل ملتی ہے. تو لہٰذا بہت بابرکت اس لحاظ سے بھی تھے. آپ کے بارے میں امام رضا علیہ السلام نے بھی ارشاد فرمایا تھا کہ امام محمد تقی علیہ السلام سے زیادہ بابرکت کوئی بھی شخصیت کوئی بھی مولود اسلام میں متولد نہیں ہوا. لیکن میں ایک بہت ہی امپورٹنٹ نقطہ آپ لوگ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں. وہ پوائنٹ یہ ہے کہ امام محمد تقی علیہ الصلاۃ والسلام یعنی امام نحوم علیہ السلام اتنی کم سنی میں جب امامت پر آئے تو آپ کی امامت پر بہت زیادہ سوال ہوئے. اس ٹائم پر حتیٰ جو لوگ ظاہری طور پہ صحابی بھی ہوا کرتے تھے امام رضا علیہ السلام کے, ان لوگوں نے بھی سوال کیا کہ بھائی اتنا چھوٹا بچہ ہے, بچے کو کیسے امامت مل سکتی ہے وغیرہ وغیرہ. تو یہاں پر ایک بات کلیئر کرنا بہت ضروری ہے, وہ یہ ہے کہ امامت کا مسئلہ بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے. وہاں پر کچھ دوسرے اصحاب نے آ کر اپنا رول اچھے طریقے سے نبھایا, کردار نبھایا اور آ کر اس مسئلے پر وضاحت پیش کی کہ دیکھیے امامت کا منصب ایسا منصب نہیں ہے کہ جو آپ دے کر لے لیں یا اگر جس کو دل چاہے اس کو دے دیں, جس سے دل چاہے لے لیں. نہیں, امامت کا منصب ایک ایسا منصب ہے کہ جو اللہ تعالیٰ دیتا ہے. بہرحال آپ لوگوں نے مختلف مجلسوں میں اس کو ضرور سنا ہوگا. یہاں پر یہ بات بہت زیادہ کھل کر سامنے آئی کہ جس کی مثال ہمارے سامنے, اگر کبھی کوئی آپ سے یہ پلٹ کر پوچھے کہ آپ کے وقت کے امام کیسے 5 سال کی عمر میں امامت پر فائز ہو گئے یا امام محمد تقی علیہ السلام کیسے 7 سال یا 9 سال کی عمر میں امامت پر فائز ہو گئے, تو آپ کے پاس جواب کیا ہونا چاہیے؟ جواب آپ کا قرآن ہے. اکثر سوالوں کا جواب اگر قرآن سے آ جائے تو پھر کوئی سوال نہیں بچتا ہے. جواب قرآن ہے, جہاں پر جناب عیسیٰ اپنے کہوارے میں آ کر یہ فرماتے ہیں کہ انی عبداللہ آتانی الکتاب, کہ میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہوں اور مجھے اللہ تعالیٰ نے کتاب عطا کی ہے یعنی مجھے نبی بنایا ہے. یا جناب یحییٰ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کیا ارشاد فرمایا کہ وآتیناہ الحکم صبیا, کہ ہم نے ان کو جو نبوت ہے رسالت ہے وہ ان کو بچپنے میں عطا کی. یہ دو تو قرآن کے اندر نمونے موجود ہیں. جناب سلیمان اور جناب داؤد کے اعتبار سے قرآن کے اندر صراحت نہیں ہے بچپن کے حوالے سے, لیکن تاریخ ہم لوگ کو یہی بتاتی ہے کہ جناب سلیمان بھی بہت بچپنے میں جناب داؤد سے ان تک کے آپ کی نبوت وراثت جو ہے پوری طریقے سے آپ تک کے منتقل ہو گئی تھی.
तो बहरहाल ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि जिसके अंदर एक सबसे वाज़ह चीज जो निकल के सामने आती है, जो आप लोगों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, वो है खवास का किरदार। आप लोगों को पता है कि हर कौम के अंदर दो तरीके के लोग होते हैं, कुछ लोग आवाम होते हैं, कुछ जानना पसंद भी नहीं करते हैं, ठीक है लोग कर रहे हैं हम भी कर रहे हैं, इनको कहते हैं आवाम। कुछ लोग होते हैं हर फील्ड के अंदर होते हैं, उनको कहते हैं खवास, ये लोग एलिट्स होते हैं। ये लोग क्या होते हैं, वो क्रीम जो होती है कम्युनिटी की, ये वो लोग होते हैं। अब ये हर इंसान को तय करना होता है कि वो एलिट्स में से और खवास में से बनना चाहता है या वो आवाम में से बनना चाहता है। लेकिन जो लोग खवास होते हैं यानी खास लोग होते हैं कम्युनिटी के या एक फील्ड के, फर्ज कीजिए आपसे कहा जाए कि भाई फलां शहर में डॉक्टर्स कौन कौन है, तो आप सबसे पहले सर फहरिस्त चार लोगों का नाम लेंगे कि देखिए ये लोग डॉक्टर्स हैं। मौलाना कौन लोग हैं, आप चार लोगों का नाम लेंगे कि भाई ये मौलाना है। मिसाल के तौर पे इंजीनियर कौन कौन है, आप कहेंगे 10 लोग ये इंजीनियर हैं। तो ये लोग क्या है, ये उस फील्ड के खवास है। इन खवास का हमारी पूरी कम्युनिटी के अंदर जो लोग खवास के अंदर शामिल शमूल इनका है, उनका बहुत अहम किरदार होता है। जहां जहां पर खवास ने आकर थोड़ी सी भी डगमगाहट दिखाई है, वहां वहां पर आकर मसला खराब हुआ है। आप शुरू से देख लें, रसूलुल्लाह के जाने के बाद जो लोग खवास में से थे, उनके करीब तरीन सहाबियों में से थे, जब उनका पैर लड़खड़ा गया, फौरन क्या हुआ, दो रास्ते बन गए। जिसको रसूलुल्लाह ने पहचानवाया था वो बरोए कार नहीं आ पाए। उसके बाद इमाम हसन अलैहिस्सलाम के जमाने में, हजरत अमीर अलैहिस्सलाम के जमाने में, आप देखें खवास ने हल्की सी गलती की, जाकर इतनी जंगें सामने आ गई हैं, कासितीन हैं, मारिकीन हैं। इमाम हसन अलैहिस्सलाम के जमाने में खवास ने आपका साथ छोड़ दिया, आपको जंग करने के बजाय सुलह करनी पड़ी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जमाने में खवास ने खत लिखकर आपको बुलाया और आपको आकर कर्बला में फंसा दिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहला लेवल ये है कि हम खवास तक के पहुंचे, ताकि हम अपनी कम्युनिटी के अंदर कोई तब्दीली ला सकें, हम कोई चेंज ला सकें। दूसरा पॉइंट ये है कि हम खवास की जिम्मेदारी को सही से निभा सकें। आप सब लोग खवास हैं, आप लोग के दिल में दर्द है, आप अपना जो है दीन जानना चाहते हैं, ताकि आप दीन जानकर 10 दूसरे लोगों को बता सकें। अब आपको आखिरी पॉइंट बताकर मैं आगे बात बढ़ाता हूँ कि खवास की जिम्मेदारी क्या होती है। खवास की दो अहम तरीन जिम्मेदारी है। पहली जिम्मेदारी है कि खवास के अंदर इल्म और बसीरत होनी चाहिए। खवास को मालूम होना चाहिए क्या सही है क्या गलत है, क्या हक है क्या बातिल है, और उनको पता होना चाहिए कि बसीरत किस चीज का नाम है। बहरहाल किसी और वक्त पे इसको इसकी तफसील पेश करेंगे। दूसरी जिम्मेदारी खवास की यह है कि वो राइट टाइम पर एक्शन लें। अगर वो सही वक्त पर एक्शन न लें तो उनका काम बेफायदा हो जाता है। बहुत से लोग थे खवास में से थे, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नरगे आदा में घिरे हुए थे, लेकिन उन्होंने टाइम पर आकर कोई एक्शन नहीं लिया। बाद में आकर कहा कि हम तौबा करेंगे, तवाबीन बन गए वगैरह, उनका कोई फायदा नहीं हो सका। कुछ लोग मजबूर थे, जैसे मुख्तार मजबूर थे, उस वक्त जिंदान में थे, लेकिन कुछ लोग मजबूर नहीं थे और उन्होंने अपना किरदार नहीं निभाया, तो बाद में आकर उनका कयाम करना, उनका जंग लड़ना कोई फायदेमंद साबित नहीं हुआ। तो ये दोनों जिम्मेदारी खवास की है कि जो खवास को निभाना बहुत जरूरी। ये एक पॉइंट के जो इमाम जवाद अलैहिस्सलाम के हवाले से था। एक पॉइंट आपके खिदमत में अर्ज कर दें, इमाम अली अलैहिस्सलाम और जनाब सईदा की शादी के हवाले से। देखिए हमारी जिंदगियां इन्हीं सब चीजों के ऊपर जो है क्या है, पूरी तरीके से भरी हुई है। ये सब रस्म और रवाज, मिसाल के तौर पे शादी करने की जो रस्म और रवाज है, वो एक बहुत अहम चीज है कि जो हमारे समाज में हर कोई इस मरहले से गुजरता है। अगर शादी करने के कल्चर को हम अहले बैत अलैहिस्सलाम से लेना चाहते हैं, तो हजरत अमीर और जनाब सईदा की शादी को देखना पड़ेगा कि जिस सादगी से आकर आप लोगों ने शादी की और जिन मेयारात पे आकर शादी की, वो बेहतरीन मेयारात है। मैं यहाँ पर बहरहाल इस मौजू के अंदर तफसील से नहीं जाना चाहता हूँ, लेकिन शादी का एक अहम तरीन मेयार है कुफूवियत, यानी लड़का और लड़की एक दूसरे के लेवल में होना चाहिए। देखिए एक बहुत सादी सी मिसाल है, आप फर्ज कीजिए फिजिकल लिहाज से अगर मैं किसी से हाथ मिलाना चाह रहा हूँ और मैं हाथ मिलाना चाह रहा हूँ, सामने वाला जो मेरा है वो फर्ज कीजिए नीचे वाले फ्लोर पे खड़ा हुआ है, मैं उससे कैसे हाथ मिलाऊंगा?
कभी भी मेरा अग्रीमेंट उसके साथ नहीं हो पाएगा, मैं उससे हाथ नहीं मिला पाऊंगा। क्यों? क्योंकि वो नीचे वाले फ्लोर पे खड़ा है, मैं ऊपर वाले फ्लोर पे। हमारी जिंदगियां भी ऐसी होती हैं, अगर हम दो लोगों को आकर जिंदगी में एक दूसरे के सामने खड़ा कर दें और उसमें से एक शख्स जो है पहले फ्लोर पर हो, चाहे वो इल्म के लिहाज से, चाहे मालो दौलत के लिहाज से, चाहे खानदान के लिहाज से, चाहे अखलाक के लिहाज से, हर लिहाज से, दीन के लिहाज से, मजहब के लिहाज से, वो एक फर्स्ट फ्लोर पे खड़ा है, लेकिन दूसरे तरफ जो उसका स्पाउस है वो ग्राउंड फ्लोर पे खड़ा है। जब ऐसे होगा तो कभी भी जिंदगी आपस में दूसरे से हाथ मिलाकर आगे नहीं बढ़ सकते, हमेशा लड़ाई रहेगी। तो ये मसला पेश आता है। जब कुफ़ूरियत होती है तो जिंदगियां बेहतरीन होती। हजरत अमीर और जनाब सैयदा के मसले की तरह से ही हुआ। जनाब सैयदा के लिए बहुत सारे रिश्ते आए, बेहतरीन लोगों के रिश्ते आए, कबीलों के सरदारों के रिश्ते आए, मालदार लोगों के रिश्ते आए, लेकिन हर दफा हजरत सातवीं मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना कर दिया कि नहीं, अभी तक के अल्लाह ताला का हुक्म नहीं आया है। लेकिन जब हजरत अमीर अलैहिस्सलाम का रिश्ता आया तो हजरत रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने फौरन मान लिया और कहा कि अल्लाह ताला का हुक्म ऐसा ही आया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कुफियत थी, अल्लाह ताला ने हुक्म भेजा कि हाँ यहाँ पर कुफियत है, इस शादी को हो जाना चाहिए। और शादी का नतीजा क्या निकला कि हजरत अमीर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हमने फातिमा को अपनी इबादत में बेहतरीन मददगार पाया। बहरहाल ये इस शादी के ऊपर बहुत सारी गुफ्तगु हो सकती है कि इस तरह से हजरत अमीर क्या थे, उस तरह से जनाब सैयदा की क्या जात थी, और उसके बाद उन लोगों ने किस तरीके से जामे को इस शादी की बरकत से कितनी बरकतें निकल कर आई। बहरहाल ये अपनी जगह पर इंशाल्लाह किसी और वक्त किसी और डिस्कशन में आपके सामने पेश करेंगे। आज हम लोग अपने डिस्कशन को आगे बढ़ा लो का डिस्कशन यहाँ तक के पहुंचा कि हम लोग अल्लाह ताला को जानना चाहते हैं। हम लोग कौन है? हम लोग इंसान हैं। इंसान की तरीके से मानवी जरूरतें हैं, उस तरीके से मानवीय जरूरतें भी हैं। अब जब हमने इस बात को मान लिया, अपने आप को पहचान चुके हैं, तो अब उस मानवीय जरूरतों को पूरा करने के लिए हमें ये भी मालूम हो गया कि इंसान क्योंकि उसकी अक्ल महदूद है, उसकी फिक्र महदूद है, लिहाजा वो अपनी मादी जरूरतों को एक हद तक पूरा कर सकता है, लेकिन वो अपनी रूहानी जरूरतों को पूरा नहीं कर सकता। रूहानी जरूरतों के लिए हमें एक ऐसी चीज, एक ऐसी जात, एक ऐसे शख्स की जरूरत है कि जो हमसे बरतर व बाला हो। अतः ये भी बता दिया गया कि हमारी मादी जरूरतें भी अक्सर हम पूरी नहीं कर पाते। हमें लगता है कि हम अपनी मादी जरूरतें पूरी कर रहे हैं, हम अपनी जिंदगी या अपनी दुनिया को, अपने इस मटीरियल वर्ल्ड को बेहतरीन तरीके से बसर कर रहे हैं, जबकि वो ऐसा नहीं होता है। हम जो दवाएं खा रहे होते हैं वो सही नहीं होती हैं, हम जिंदगी बसर कर रहे हैं जो चीज़ें यूज कर रहे हैं वो सही नहीं होती हैं, आप जो व्हीकल्स यूज करते हैं वो सही नहीं होते हैं, आप जो मशीन्स यूज करते हैं सही नहीं होते हैं, आप जितनी भी चीज़ें यूज कर रहे हैं सबके अंदर प्लास्टिक मौजूद है, प्लास्टिक आपके लिए जो है मादी लिहाज से भी नुकसानदेह है। बहरहाल हजारों दूसरी चीजें। तो लिहाजा हम लोगों ने ये नतीजा निकाला कि यकीनन कोई ऐसी जात है कि जो हमारी रूहानी जरूरतों को पूरा कर सकती है। क्या ये पाया कि हम लोग उस जात को ढूंढें, तो उस जात को ढूंढने के दो रास्ते निकले। एक रास्ता ये निकला कि हम लोग अपने इल्म हुजूरी से उसको पहचान सकते हैं, यानी हमें जिस तरीके से दर्द फील होता है, हम दर्द की कोई इमेज, कोई पिक्चर, कोई तस्वीर अपने जहन में नहीं लाते, हमारे पास खुद दर्द आ जाता है। बिल्कुल इसी तरीके से हम उस जात को भी महसूस कर लेते हैं, जिसके लिए आपके सामने एक दलील पेश की गई कि जो दलील फितरत नाम रखती थी। इसी तरीके से बताया कि एक दूसरा तरीका है दलील जानने का, उसको कहते हैं इल्म हुसूली, कि जिसके अंदर एक इस्तदलाल पेश किया जाता है, एक आर्ग्यूमेंट पेश किया जाता है कि जिसके नतीजे में इंसान समझ जाता है कि क्या कोई खुदा, कोई अल्लाह मौजूद है या नहीं है। लेकिन ब्रैकेट में जो बात आप लोग के सामने बयान की गई, वहां पर एक कलमा बार बार आपके सामने पेश किया गया, वो था एथीस्ट का। बहरहाल मुंतजमी ने क्लास ने ये बयान फरमाया कि बहुत बेहतर है कि इसके ऊपर भी एक रोशनी डाली जाए, तो मैं मुनासिब समझता हूँ कि आज थोड़ी सी रोशनी हम इस मसले पर भी डाल दें। देखिए एथीज्म जो है, एथीस्ट जो होते हैं वो अल्लाह ताला का इनकार करते हैं। हालांकि एथीज्म के अंदर भी न जाने कितनी तकसीमात हैं,
और एथिज्म के अंदर जो है उसके माना भी अलग अलग बताए जाते हैं, लेकिन जो एटलीस्ट और सब लोग इस बात को इस बात पर इत्तेफाक राय रखते हैं वो एथिज्म का मतलब ये होता है कि जो खुदा को इनकार करते हैं उन्हीं के मद्द मुकाबल थीज्म आता है, थीस्ट कहलाते हैं। थीस्ट और थीज्म का मफहूम जो है वो ऐसा है कि जो एटलीस्ट एक खुदा को मानते हैं, जो लोग एक खुदा को मानते हैं उनको मोनोथीज्म मोनोथीस्ट कहते हैं, यानी वो एक खुदा को मानने वाले, और जो एक से ज्यादा मानने वाले होते हैं उनको लोग के भी तकसीमात सामने आते हैं। बहरहाल तो जो लोग एथीस्ट हैं उनके बहुत सारे दलाइल कह सकते हैं कि एथीस्ट में बहरहाल पूरी दुनिया के अंदर उसकी पॉपुलेशन अगर देखी जाए तो तकरीबन सन 2012-13 के अंदर एथीस्ट की पॉपुलेशन तकरीबन 13-14% ऑफ द वर्ल्ड थी, लेकिन अभी रिसेंटली जो सर्वे हुआ है उसके अंदर बताया गया है कि हत्ता 9% बची है। अब अलिया कम हो रही है ज्यादा हो रही है इससे हमें कोई ताल्लुक फिलहाल नहीं है। एथिज्म का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो मुताल्लक है मैटीरियलिज्म से। मैटीरियलिज्म का मतलब होता है कि जो लोग मादे को असल मानते हैं, यानी वो ये कहते हैं कि ये दुनिया मैटर है। मैं उम्मीद करता हूं कि ये जो कीवर्ड्स हैं, ये टर्म्स जो हम यूज कर रहे हैं वो आप लोग के लिए वाजे होंगे। अगर कहीं पर भी कोई एम्बिगुइटी हो, कहीं पर कोई इबहाम हो, कहीं पर कोई सवाल हो, आप लोग बगैर झिझक के वो सवाल पूछ सकते हैं। तो मैटेरियलिज्म का मतलब क्या हो गया कि जो मादियत है, इन लोग को मादी परस्त कहा जाता है। मादी परस्त का मतलब क्या है, मैटेरियलिज्म क्या है, जो इस दुनिया के अंदर जो मैटर है, मैटर मतलब ये फिजिकल चीजें जो आपको दिख रही हैं, वो इसको पूरी तरीके से असल मानते हैं। यानी यहीं से आपकी शुरुआत हुई है और यहीं पर आपका इख्तिताम। अगर थोड़ा सा दिक्कत किया जाए तो इसी हवाले से आपके सामने बहुत सारी थ्योरीज भी आती हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप लोगों ने बिग बैंग थ्योरी के बारे में सुना होगा कि यही लोग आकर, इन्हीं के कुछ सपोर्टर्स आकर बिग बैंग थ्योरी पेश करते हैं। बहरहाल मैं डरता हूँ बहुत से टाइम पे कोई डिस्कशन छेड़ू, शुरू करूं और उसको कंप्लीट करके कंक्लूड ना कर पाऊं। तो बिग बैंग थ्योरी भी कुछ इससे मिलती जुलती है कि जिन्होंने आकर ये कहा कि नहीं, इस दुनिया का जो पूरा निजाम है वो कुछ बैंग हुए थे, कुछ एक कितने कुछ ब्लास्ट हुए थे, कुछ गैसेस हुआ करती थी पहले इस दुनिया में, ये गैसेस आपस में टकरा कर कुछ ब्लास्ट का बाइस बनी और वो के नतीजे में ये दुनिया वजूद में आ गई और इस दुनिया के अंदर इंसान वजूद में आ गया, जानवर वजूद में आ गए, पेड़ पौधे बन गए और उसी से ये पूरी की पूरी दुनिया अभी तक के चल रही है। इसी से बहुत से मिलती जुलती एक थ्योरी और है कि जिसको डार्विन थ्योरी कहा जाता है, कि जिसके अंदर वो कहते हैं कि असलन इंसान को, इंसान जो हमारे सामने दिख रहा है ये इंसान पहले एक और मौजूद था, ये साल के दौर बंदर था या कुछ और कोई और जीव था कि जो बाद में इसका एक तरीके से एक अपग्रेड हो गया, इवेल्युएट हो गया, तो उसके बाद ये इंसान बन गया। बहरहाल ये दो थ्योरीज जो आम तौर से बहुत जिक्र की जाती है, तो इन लोग का तसव्वुर क्या हो गया कि हम पूरी तरीके से फिजिकल बीइंग हैं, मैटर हैं, मैटीरियलिस्ट हैं और ये सब थ्योरीज बाइस बनी है कि ये दुनिया वजूद में आ जाए। जब इसको आकर एनालाइज करते हैं तो उलमा ने 3-4 प्रिंसिपल्स बताए हैं। मैटेरियलिज्म का पहला प्रिंसिपल ये है कि ये पूरी की पूरी दुनिया सिर्फ मैटर है, मैटर के अलावा यानी आपको जो चीज फिजिकल लिहाज से ना दिखाई पड़े वो चीज नहीं है। दूसरी उनकी प्रिंसिपल ये है कि कोई भी इल्म आपको हासिल करना है अगर वो आपके फिजिकल तरीकों से ना आए, अगर आप उसको अपने फिजिकल सेंस से, देखने से, सुनने से, सूंघने से, टेस्ट करने से और टच करने से, ये 5 फिजिकल सेंस जो इंसान के होते हैं, कॉग्निटिव सेंस जो होते हैं, अगर इनके जरिए से आपके पास इल्म ना आए तो वो इल्म सही नहीं है। यानी वो साफ साफ वही का इनकार करते हैं। वो कहते हैं वही क्या होता है, जब आप इन 5 चीजों से किसी चीज को ना सुन पाए, ना देख पाए, ना टेस्ट कर पाए, ना छू पाए, तो इसका मतलब वो चीज नहीं है। और इसी के सिलसिले से बहुत सारी दूसरी चीजें उन्होंने बयान की हैं। मैं इस मतलब को और ज्यादा तफसील में लेके नहीं जाना चाहता हूँ, यहीं पर इस बात को कंक्लूड करके इनका जवाब दे देना चाहता हूँ। पहला जवाब ये है कि
सबसे पहली बात यह है कि बहुत सारी चीजें हमारी दुनिया में मौजूद हैं कि जो फिजिकल जरियों से हमारे लिए कॉम्प्रिहेंसिबल नहीं है, फिजिकल तरीकों से हम उनको नहीं जान सकते। मिसाल के तौर पे हमारे पास एक रूह है, हर इंसान अपनी रूह को इल्मे हुज़ूरी के तौर पे दर्क कर सकता है, हर इंसान ये समझ सकता है कि उसके अंदर एक रूह मौजूद है। जितने मुर्दे दिखाई पड़ते हैं उसके अंदर आप देखते हैं कि उनका एक एक, हमने इस डिस्कशन को आपके सामने पेश किया था पहले बहुत ही खुलासे के तौर पर, एक इंसान जब मर जाता है उसका जिस्म बाकी रहता है, हम अल्लाह के वजूद पर डिस्कशन क्यों कर रहे हैं? क्योंकि एथीस्ट आकर अल्लाह के वजूद को ही इनकार कर देते हैं, तो लिहाजा हम लोगों ने सबसे पहला डिस्कशन ये रखा था कि हम लोग अल्लाह के वजूद पर दलील पेश करेंगे, उसके बाद अल्लाह की तौहीद तक के पहुंचे। खैर, अब मैं इस बात को बहुत जल्दी से खुलासा करके कंक्लूड करता हूँ। लिहाजा बहुत सी चीजें हमें इस दुनिया में दिखाई पड़ती हैं कि जो मैटर के जरिए से हमारे लिए कॉम्प्रिहेंसिबल नहीं है। यानी अगर हम चाहें कि अपने ये जो हमारे सेंस हैं, 5 senses हैं, इनके जरिए से हम रूह को समझना चाहें तो क्या हम रूह को टेस्ट कर सकते हैं? नहीं, नहीं कर सकते। क्या हम रूह को देख सकते हैं? नहीं देख सकते। क्या हम रूह को सुन सकते हैं? नहीं सुन सकते। क्या हम रूह को सूंघ सकते हैं? नहीं सूंघ सकते। क्या हम रूह को बोल सकते हैं? नहीं, टेस्ट नहीं कर सकते, तो लिहाजा टच भी नहीं कर सकते। जितने भी तरीके हैं आपके इल्म हासिल करने के लिए फिजिकल जरियों से, इन तमाम जरियों से आप रूह को समझ नहीं सकते। लेकिन क्या रूह का होना और न होना आपके लिए समझ में आपके आता है या नहीं आता है? बिल्कुल समझ में आता है। एक इंसान है, उसका हाथ पैर एकदम सही है, उसकी आंखें सही है, उसकी जबान सही है, उसकी आंखें, उसकी नाक सही है, उसका मुंह सही है, उसका बदन एकदम सही है, रूह निकल गई है, सब कुछ तो सही है, तो फिर इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आ गई है कि जो ये नहीं बोल पा रहा है, नहीं उठ पा रहा है, नहीं खा पा रहा है? का रूह निकल गई है। इसका मतलब रूह एक चीज है कि जिसको आप दर्क कर पा रहे हैं, लेकिन इन 5 जरियों से आप दर्क नहीं कर पा रहे। तो ये पहला जो प्रिंसिपल उन लोगों का था मैटेरियलिज्म का, वो यहां से खत्म हो जाता है। दूसरा पॉइंट, बहुत सारी चीजें हैं कि जो पास्ट में, माजी में हमारे लिए बिल्कुल भी फहम के काबिल नहीं थी, हम समझ नहीं पाते थे। आप फर्ज कीजिए ये जो वेव्स होती हैं हमारी हवा में, या फॉर एग्जांपल ये जो इसको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिकल जो वेव्स होती हैं। फॉर एग्जांपल अभी मैं यहाँ पर लखनऊ के अंदर बैठ के आपके लिए दर्स दे रहा हूँ, ठीक है? अब लखनऊ से आप बैठ कर मुंबई में, बैंगलोर में, कहाँ कहाँ पर बैठ कर मेरी बात को सुन रहे हैं, आप मुझे सामने तो नहीं सुन रहे हैं। ये चीजें जो आप तक ये पहुंच रही हैं, ये किन से पहुंच रही है? उन कह सकते हैं कि उन वेव्स से, या उनका जो टेक्निकल नाम जो भी होता है, उनके जरिए से पहुंच रही है कि जो इस हवा में मौजूद है, इस फिजा में मौजूद है। या आप देखें कि जो चीजें आपको रात में नहीं दिखती हैं, लेकिन वो जो तो क्या बोलते हैं मैडून, रेड मैडून जो होता है, उसके जरिए से बहुत सी चीजें दिख जाती हैं, और एक्सेट्रा, जो पुराने जमाने में आपको बिल्कुल भी इसका तसव्वुर नहीं था कि भाई ऐसी भी कोई चीज हो सकती है। रेडिएशंस जो होते हैं, जी जी बिल्कुल, ये जो रेडिएशंस होते हैं कि जो आपकी आवाज को पहुंचा रहे हैं, जो आपकी तस्वीर को पहुंचा, कितने अभी तो एडवांस तरीके आ गए हैं, न जाने क्या क्या चीजें इनके जरिए से मुंतकिल हो सकती हैं। ये सब चीजें कहाँ से समझ में आ रही है? तो दिखाई भी नहीं पड़ रही है आपको, ना आप आंखों से देख सकते हैं, ना कान से सुन सकते हैं, ना नाक से सूंघ सकते हैं, ना टच कर सकते हैं, ना टेस्ट कर सकते हैं, तो कहाँ से आपको दिखाई पड़ी जा रही है? आपके पास कुछ ऐसी चीजें आई, आपके पास कुछ ऐसे टूल्स आए कि जिनके जरिए से आपने इनको समझ लिया। तो इसका मतलब ये निकला कि बहुत सारी चीजें हैं कि जो इंसान इन चीजों के जरिए से, इन सेंस के जरिए से नहीं समझ सकता है। और एग्जांपल्स देख लीजिए, आप अपने वजूद में मोहब्बत, बुग़्ज़, गजब, किसी से नाराज हो जाना, किसी से मोहब्बत करना, अफेक्शन, लव, इन सब के कॉन्सेप्ट को दर्क करते हैं या नहीं करते हैं? बिल्कुल करते हैं। आप किसी के साथ अफेक्शन रखते हैं, अपनी माँ को आप चाहते हैं, अपने बाप को आप चाहते हैं, अपने बच्चों को चाहते हैं, अपने घर वालों को चाहते हैं, दुश्मनी भी रखते होंगे आप किसी से, किसी को नाराज भी होते होंगे। ये सब चीजें क्या आप हमें टेस्ट करा सकते हैं? क्या हमें आप दिखा सकते हैं? क्या हमें सुनवा सकते हैं?
कोई बता सकता है कि मोहब्बत का टेस्ट कैसा होता है, कोई बता सकता है कि मोहब्बत किस तरीके से सुनाई पड़ती है, कोई बता सकता है कि गजब इंसान का किस तरीके से सूंघा जा सकता है? नहीं, ये सारी की सारी चीजें क्या है, इंसान इन फाइव सेंसेस से नहीं यूज कर सकता है, नहीं समझ सकता है। तो लिहाजा नतीजा ये निकला कि जो बातें मैटीरियलिज्म के अंदर सामने रखी जा रही हैं, अब बहरहाल बहुत से डिस्कशन हैं, लेकिन जो जो क्रक्स ऑफ द प्रॉब्लम है वो मैंने आपके सामने बयान कर दिया कि ये इस तरीके से उनकी बातों को रद्द किया जा सकता है। अब हम बढ़ते हैं इस चीज की तरफ कि जब वो बात रद्द हो जाती है तो एटलीस्ट अगर जो सबसे हाईएस्ट चीज जो मैटीरियलिज्म साबित कर सकती है वो ये है कि वो नॉन मैटर को प्रूव नहीं कर पा रही। मैटीरियलिस्ट इंसान आकर नॉन मैटर को मैटीरियलिज्म तरीके से साबित नहीं कर पाता है। वो कहता है कि इन फाइव सेंसेस के जरिए से रूह को साबित करो, वो साबित नहीं कर पाते। वो आकर कहते हैं इन फाइव सेंसेस से तुम हुब और बुग्ज़ को साबित करो, साबित नहीं कर पाते। तो अगर आप किसी को साबित ना कर पाए इसका मतलब ये नहीं है कि वो चीज है नहीं। अगर मैं आपसे कहूं कि मिसाल के तौर पर फर्ज कीजिए अभी जहां पर भी आप बैठे हुए हैं इस दीवार के पीछे क्या पांच लोग हैं या पांच लोग नहीं है, साबित करिए। आप हो सकता है किसी भी जरिए से साबित ना कर पाए। क्या अगर आप साबित ना कर पाए कि मैं जिस दीवार के पीछे बैठा हूं इसके पीछे पांच लोग बैठे हुए हैं तो इसका मतलब नहीं है? आप कहेंगे नहीं, पॉसिबिलिटी है, हो सकता है हो, सकता है ना हो। तो जो इंसान एथीस्ट है, मैटीरियलिस्ट है या ह्यूमनिस्ट है वो बहुत से बहुत ये साबित कर सकता है कि मैं साबित नहीं कर पा रहा हूं कि कोई आखिरत है, कोई अल्लाह है, कोई रूहानी मौजूदात है, कोई फरिश्ता है। लेकिन क्या उसका साबित ना करना बाइस बनेगा कि कोई चीज ना हो? नहीं, ऐसा नहीं। ठीक है, तो लिहाजा यहाँ पर हम लोग इस डिस्कशन को कंक्लूड करते हैं कि उनके जो भी आर्ग्यूमेंट्स हैं उसको हम लोग आसानी से रिफ्यूट कर सकते हैं कि हम बहुत सारी ऐसी चीजें तर्क कर रहे हैं कि जो मैटर नहीं है, रूह मैटर नहीं है, ये फिजिकल बीइंग नहीं है, इसको हम तर्क कर पा रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि कोई कुछ ऐसी चीजें हैं कि जो इस मैटर के बाहर इससे ऊपर भी है। अब उनको कैसे साबित किया जाए, आज आपके सामने एक दूसरा एक्सप्लेनेशन पेश करना है। बहरहाल आप लोगों ने बहुत सारे दलीलें आप सुनी होंगी, आज एक और दलील सुने कि जिससे हम लोग अल्लाह ताला के वजूद को साबित कर सकते हैं। अब बहरहाल क्योंकि हमें महसूस हो रहा है कि आप लोग के दरमियान ऐसे लोग भी हैं कि जो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन और कॉम्प्लिकेटेड डिस्कशन को तर्क कर सकते हैं, समझ सकते हैं, लिहाजा मैं ये आर्ग्यूमेंट आपके सामने पेश कर रहा हूँ। इस आर्ग्यूमेंट के अंदर हमें सबसे पहले ये समझने की जरूरत है कि इस दुनिया में जितनी भी चीजें मौजूद हैं वो कितने टाइप की हैं। पॉसिबली जो भी चीजें इस दुनिया में हैं या जो भी वजूद हम अपने जहन में लेके आते हैं वो तीन तरीके के हो सकते हैं। या तो उनका होना जरूरी है, या उनका नहीं होना जरूरी है, या उनका होना और ना होना बराबर है। आपने गौर किया, या तो उनका ना होना जरूरी है, जाहिर सी बात है जिस चीज का ना होना जरूरी है वो इस टाइम पर नहीं है, हम उसको नहीं देख सकते। बचती है दो चीजें, इस दुनिया में जितनी भी चीजें हैं वो या तो उनका होना जरूरी है या उनका होना ना होना बराबर है। मैं आपकी बात नहीं समझ पाया शाहीन हैदर साहिबा, आप लोग बहरहाल अगर लिखना चाहें लिख लें, मैं यहाँ पर क्योंकि मोबाइल के अंदर ऑन है कैमरा इसलिए इसके ऊपर लिख नहीं पाऊंगा। तो लिहाजा हमारे पास इस दुनिया में जितनी भी चीजें हैं वो या तो उनका होना जरूरी है या उनका होना और ना होना बराबर है। आप कह सकते हैं कि एक एग्जिस्टेंट है कि जो प्रोबेबल है, पॉसिबल है, और एक है कि जो जो जिसका एग्जिस्टेंस जो है नेसेसिटी रखता है। ठीक है, अब इसकी टर्मिनोलॉजीज की तरफ नहीं जाना चाहेंगे, आपको जैसे समझ में आ रहा है उस तरीके से समझ सकते हैं। जिसका होना जरूरी होता है उसको कहते हैं वाजिबुल वजूद। बहरहाल अब टर्मिनोलॉजीज के अंदर डिस्कशंस में नहीं जाएंगे, हम खाली आपको कॉन्सेप्ट समझाना चाह रहे हैं। तो एक वो चीज है, राइट से बात है, जो चीजें हैं
वो दो तरीके की हो सकती है ना, आप लोग अपनी अकल से सोचें, जहां पर कोई और तीसरी बात समझ में आए मुझे बता दीजिए। या तो उनका होना जरूरी है या फिर उनका होना ना होना बिल्कुल बराबर है। अब एक काम करते हैं, हम पूरी दुनिया में एक नजर दौड़ाते हैं, जो भी चीजें हमें दिख रही हैं इनके बारे में एक मर्तबा सोचते हैं कि क्या, टाइम तो बहुत ज्यादा नहीं हो रहा है, नहीं अभी 32 है, क्या इनका होना जरूरी है या इनका होना और ना होना बराबर है। अब आप बताइए, आपके सामने जो मोबाइल अभी खुला हुआ है, इसका होना और ना होना बराबर है या नहीं, इस मोबाइल का रहना जरूरी है? जवाब देते जाइएगा जल्दी जल्दी। मैं आपके सामने बैठकर डिस्कशन पेश कर रहा हूं, ओके, किसी ने जवाब दिया है कि जरूरी है। अगर होना जरूरी है मोबाइल का, दैट मीन्स कि अगर मैं आपका मोबाइल अभी आकर तोड़ दूं या कोई बच्चा अगर उसको तोड़ दे, तो अभी इस दुनिया में तूफान आंधी जलजला सब कुछ आ जाना चाहिए था। जिसका होना जरूरी होता है, दैट मीन्स अगर वो ना हो तो इस कायनात के अंदर एकदम से क्या हो जाएगा, सारी चीजें दरहम बरहम हो जाएंगी। समझ रहे, होने और ना होने का क्या मतलब है, यानी जरूरी होने और जरूरी ना होने का मतलब ये है कि जो चीज जरूरी है अगर वो ना हो तो ये कायनात खत्म हो जाएगी, अगर वो ना हो तो कोई चीज बाकी नहीं रहेगी। और जो चीज जिसका होना और ना होना बराबर है, वो बराबर है, उसको हो ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, दुनिया अपनी जगह पाबर जाए। आप बताइए, मैं यहां पर हूं अगर ना हूं, मेरा होना और ना होना बराबर है या मेरा होना जरूरी है? अगर मैं यहाँ पर ना रहूं, कोई और मौलाना बैठकर आपको दर्श दे, कोई फर्क पड़ेगा? होना ना होना बराबर है। अगर फर्ज कीजिए ये मोबाइल जो आप लोग के हाथ में ये ना हो, कोई फर्क पड़ेगा? होना ना होना बराबर है। और अपनी निगाहें दौड़ाएं, आपके घर में जो सामान रखा है, दीवारें हो या ना हो कोई फर्क पड़ता है? नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता है। ना हो, घर हो या ना हो फर्क पड़ता है? नहीं। फर्ज कीजिए पूरी कंट्री, एक कोई कंट्री है अफ्रीका में, कोई कंट्री है फर्ज की यूरोप में, कोई कंट्री है, वो हो या ना हो कोई फर्क पड़ता है? नहीं पड़ता। पूरी दुनिया अगर नहीं हो एक सेकंड के लिए तो क्या फर्क पड़ेगा, दूसरी यूनिवर्स बाकी रहेगी, दूसरी जो चीजें हैं, दूसरी यूनिवर्स के ऊपर जो चीजें हैं वो लोग आराम से जिंदगी बसर करेंगे। तो देखें, हमने जितनी भी निगाह दौड़ाई, अब इसके अंदर डिस्कशंस बहुत है लेकिन बहुत ही सादगी से आपके सामने इस बात को पेश करना है, जितना भी हमने इस दुनिया के अंदर निगाह दौड़ाई, हमें ऐसा महसूस हो रहा है कि जितनी भी चीजें हैं ये सब की सब इनका होना और ना होना बराबर है। एक और सवाल मैं पूछूंगा, आप लोग को ड्राइंग बनाना तो आती होगी, आप एक ड्राइंग बनाइए और बनाने के बाद यही सवाल मैं उस ड्राइंग के बारे में सवाल करूं कि इस ड्राइंग का बनना ना बनना बराबर था। अब अगर ये ड्राइंग हमारे सामने बनकर आ गई है तो इससे क्या नतीजा निकल रहा है, दैट मीन्स किसी ने इसको बनाया है। ये दीवारें, इनका होना ना होना तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, अगर ये हमारे सामने दिखाई पड़ रही है तो दैट मीन्स कि किसी और चीज ने इसको बनाया है। हमारा यहाँ पर होना ना होना बराबर था, लिहाजा जब होना ना होना बराबर है, अगर हम यहाँ पर दिख रहे हैं आपको, दैट मीन्स किसी ने हमको बनाया है। अब मैं कुछ टर्मिनोलॉजीज को यूज कर लूं, जिस चीज का होना जरूरी होता है इसको टेक्निकली बोलते हैं वाजिबुल वजूद, यानी इसका वजूद हमेशा जरूरी है। जिसका होना ना होना एकदम तराजू बराबर है, हो या ना हो, मेरा होना ना होना बराबर है, आपका होना ना होना बराबर है, इनको कहते हैं मुमकिनुल वजूद, यानी क्या, यानी इनका होना और ना होना बराबर है। जो चीज वाजिबुल वजूद होती है ये खुद वजूद है, ये खुद एग्जिस्टेंस है, इसको कोई भी बना नहीं सकता है और ना इसको कोई खत्म कर सकता है, क्योंकि ये तो है, ये तो खुद होना है, ये तो खुद एग्जिस्टेंस है। मैं उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों को समझ में आ रहा है, शकर को कोई मिठास नहीं दे सकता है, पानी को कोई गीला नहीं कर सकता, ये तो पहले से है ऐसा ही, ये इनबिल्ट नेचर है इसका। तो लिहाजा जो चीज
वाजिब वजूद है, उसको कोई ईजाद की जरूरत नहीं है, वो खुद है। लेकिन जो चीज मुमकिन वजूद है, जिसका होना और ना होना बराबर है, क्योंकि इसका होना ना होना बराबर है, तराजू के दो पल्ले बराबर हैं, अब अगर इसको वजूद के पल्ले को भारी करना है तो यहाँ पर वजूद रखना पड़ेगा, वजूद का बाट आपको यहाँ पे रखना पड़ेगा, वजूद का वेट आपको यहाँ पे रखना पड़ेगा। अगर वजूद का वेट रखना है तो कोई और हो के जो वजूद का वेट रखे, तभी तो वजूद में आ पाएगा। थोड़ा सा इस पे गौर कीजिए, इस दुनिया में इतनी चीजें अभी मौजूद हैं, हम लोग धीरे धीरे बैकवर्ड में जाएं, बैकवर्ड में जाएं, आकर रिवाइंड करें कि अभी कुछ साल पहले तक के पास कीजिए ये तख्त नहीं था, ये मेज नहीं थी, ये मोबाइल नहीं था, ये नहीं था, दीवारें नहीं थी, ये घर नहीं था, कंट्रीज नहीं थी, दुनिया के अंदर सब कुछ नहस नहस था। चले जाए एकदम आखिरी चीज की तरफ के जो मुमकिन थी, मुमकिन वजूद थी, जिसका होना ना होना बराबर था। अब सवाल करते हैं कि वो पहली चीज कि जिसका होना ना होना बराबर था, उसको किसने बनाया, उसको किसने बनाया? आप जवाब देंगे, उसको उस वाजिबुल वजूद ने बनाया कि जिसको किसी रीजन, किसी इल्लत, किसी बनाने वाले की जरूरत नहीं है। ये एक बहुत ही टेक्निकल और फिलोसफी में सबसे पहला जो इस्तिदलाल और आर्ग्यूमेंट पेश किया जाता है अल्लाह ताला के लिए, वो ये है कि इस दुनिया में तमाम चीजें क्या हैं जो दिखाई पड़ती हैं, ये मुमकिन वजूद है, इनका होना ना होना बराबर है। जो चीज मुमकिन वजूद होती है, जिसका होना ना होना बराबर होता है, उसको किसी बनाने वाले की जरूरत पड़ती है। आप कहेंगे कि सिकंदर साहब यहाँ पर मौजूद हैं, तो सिकंदर साहब को एक बनाने वाला चाहिए। आप फर्ज कीजिए बनाने वाले को आप मटेरियल बनाने वाला भी देख लें, वालिदैन, उन वालिदैन को भी एक बनाने वाले की जरूरत है, उनके वालिदैन, ऐसे ही चलते चले जाइए आखिरी इंसान तक के, जनाब आदम व हव्वा। अब सवाल है उनको किसने बनाया, तो आप कहेंगे वो मुमकिन वजूद है, एक ऐसी जात है कि जो वाजिब वजूद है, उसने उनको बना दिया। अब आप समझ गए होंगे कि जिसके बारे में बात कर रहा हूं, हाँ वो अल्लाह ताला है, वो वाजिब वजूद अल्लाह ताला। अब उसका नाम आप वाजिब वजूद रखें, अल्लाह रखें, गॉड रखें, ईश्वर रखें, कुछ रख दें, हमें नाम पे दुलवाई नहीं है, आप कुछ नाम रख दें, कॉन्सेप्ट को आप समझ जाइए कि देखिए इस दुनिया में तमाम चीजें क्या है, उनका तराजू वजूद के तराजू में वो बराबर है। जो चीज वजूद के तराजू में बराबर होती है, उसको किसी रीजन की जरूरत पड़ती है। आप कहेंगे फर्ज कीजिए अभी दो मिनट बाद मैं आपके लिए एक खाना बना के ले आता हूँ, खवातीन है तो खाने की बात भी हो जाए, बहरहाल खवातीन खाने ज्यादा अच्छे बनाती हैं माशाल्लाह से, अल्लाह उनकी तौफीकात में इजाफा करे और तौफीकात उनकी बढ़ाए और वो ज्यादा खिदमत करें, इसी तरीके से जो है मर्द लोग की तौफीकात में उनको बढ़ाए और मर्द लोग जो है की खवातीन की खिदमत करें इंशाल्लाह। तो लिहाजा आप फर्ज कीजिए आधे घंटे बाद कोई खातून या कोई मर्द खाना बना के लिए आते हैं, ये खाना क्या वाजिबुल वजूद है या मुमकिनुल वजूद है? आप लोग क्या जवाब देंगे, खाना क्या है वाजिबुल वजूद है? एक डिश बना के हम लेके आए, ये वाजिबुल वजूद है या मुमकिनुल वजूद है? मुमकिनुल वजूद है, क्योंकि इसका होना ना होना बराबर था, 10 मिनट पहले तो ये थी नहीं, आपने अभी अभी इसको बनाया है, दैट मीन्स के जो चीज अभी अभी बन रही है, उसका होना ना होना बराबर होता है, उसके लिए एक कुक चाहिए है, एक शेफ चाहिए है कि जो इस खाने को बना सके, वरना खुद से तो वजूद में नहीं आएंगे ना। यहां से समझ में आता है कि एक शेफ होना चाहिए जो खाने को बनाए, एक क्रिएटर होना चाहिए जो क्रीचर को बनाए। यहां से समझ में आ जाता है कि जितनी भी चीजें मुमकिन वजूद है, उनको एक इल्लत की जरूरत पड़ती है, इल्लत होती है कि जो आकर मालूल बनाती है, एक कॉज होता है कि जो आकर इफेक्ट छोड़ता है, ये कॉज एंड इफेक्ट का सिस्टम है, ये पूरी की पूरी दुनिया कॉज एंड इफेक्ट सिस्टम के ऊपर बनी हुई है। लिहाजा यहां से हम लोग को आसानी ये बात समझ में आ जाती है कि अल्लाह ताला का वजूद इस तरीके से साबित किया जा सकता है कि ये पूरी की पूरी कायनात मुमकिन वजूद है। अगर ये मुमकिन वजूद
इसकी जात में जाकर देखा जाए तो ना इसका होना जरूरी है ना इसका ना होना जरूरी है। अब अगर ये वजूद में आ चुकी है तो ये उस खाने की तरह है जो 10 मिनट पहले नहीं था। ये दुनिया, ये कायनात 10,000, 10 करोड़, 10 बिलियन साल पहले नहीं थी। अब वजूद में अगर आ गई है तो कोई ना कोई तो शेफ होना चाहिए। वो शेफ उसको अल्लाह ताला बोल रहे हैं, आपको जो बोलना है बोल दीजिए, चले जाइए। आपके पास अगर रीजन नहीं है तो आप क्या बन जाएंगे, आप वजूद में नहीं आ सकते हैं, आप अपनी जगह बाकी रहेंगे, आप है ही नहीं। अगर आप आ गए हैं वजूद में, दैट मींस कि देयर वाज अ कॉज एंड यू आर द इफेक्ट ऑफ दैट कॉज। तो ये एक तरीके से एक आर्ग्यूमेंट है कि जिसके जरिए से हम अल्लाह ताला के वजूद को साबित कर सकते हैं। अब इससे आप मुमकिन है कि बहुत सारी चीजों को डिडक्ट कर सकें। पहला इसका नतीजा और कंक्लूजन क्या निकलता है कि जो वाजिबुल वजूद है वो हम पर मुकद्दम है, हमसे ज्यादा मजबूत है, क्योंकि सारा इल्म, सारी जो सारा वजूद है वो इसके पास है। अब अगर हमारे वजूद के अंदर कोई इल्म है तो वो उसी का दिया हुआ है, अगर हमारे वजूद में कोई कुदरत है तो वो उसकी दी हुई है, अगर हमारे पास कोई हयात है तो वो उसकी दी हुई है, हम जो कुछ है वो उस वाजिबुल वजूद की वजह से है। अब यहाँ से उरफा की बहुत सी बातें शुरू हो जाती हैं, जो मिस्टिसिज्म है, इरफान है, वो लोग कहते हैं कि नहीं आप इस तरीके से इन दो को अलग मत समझिए, ये बिल्कुल उस तरीके से है। वाजिबुल वजूद और मुमकिनुल वजूद का राबिता और ताल्लुक ऐसा है, बिल्कुल मकसद है। इंशाल्लाह उस तक के हम पहुंचेंगे, डिस्कशन में पहुंचेंगे। अभी यहाँ पर आप लोग ये आखिरी पॉइंट सुनिए, आप लोग इंशाल्लाह महसूस होंगे, और ये पॉइंट बहुत ही मतलब बहुत देर बाद बताया जाता है, बहुत सारी तमकीदात को तय करने के बाद बताया जाता है। उम्मीद है कि आप लोग को ये बात जो है मुकम्मल तौर पर महसूस होगी। वो फरमाते हैं कि देखिए वाजिबुल वजूद और मुमकिनुल वजूद का जो आपसी ताल्लुक है, इस ताल्लुक की मिसाल है सूरज और उसकी किरणें। जिस तरीके से सूरज एक कॉज है और उसकी किरणें वो इफेक्ट है, बिल्कुल उसी तरीके से वाजिबुल वजूद उस सूरज के जैसा है और वो किरणें हम हैं कि जो मुमकिनुल वजूद है। क्या ताल्लुक है? सूरज के जाने के बाद क्या किरणें बाकी रहती हैं? नहीं। सूरज के आगे आप हाथ अगर लगा ले तो क्या ये किरणें स्टिल बाकी रहेंगी? नहीं, किरणें ही वजूद में नहीं रहेंगी, क्योंकि किरणों का वजूद, ये जो सनलाइट है, सनशाइन है, इसका वजूद किसके ऊपर डिपेंडेंट है? उस सूरज पे डिपेंडेंट है। लिहाजा इसीलिए हम लोग क्या कहते हैं कि हम लोग अपने लहजा ब लहजा वजूद में अल्लाह ताला के ऊपर डिपेंडेंट है। अगर एक लम्हे के लिए भी अल्लाह ताला हम पर से निगाह हटा ले तो हम उस किरण की तरह बन जाएंगे, हम उस सनशाइन सनलाइट की तरह बन जाएंगे कि जो जैसे ही सूरज डूबता है वो एकदम खत्म हो जाती है। लोग सोचते हैं कि शायद कोई सूरज था ही नहीं, इस तरीके से तारीकियां छा जाती। लिहाजा इसीलिए पैगंबर इकरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ क्या करते थे, अल्लाहुम्मा ला तकिलना इला अनफुसिना दिगार, हमें एक लम्हे के लिए भी हमारे ऊपर मत छोड़ देना, क्योंकि अल्लाह ताला अगर चाहे, अगर सूरज चाहे कि किरणों को उनके हाल पे छोड़ दे तो किरणों का क्या हाल होगा, क्या वो अपने आप को बाकी रख सकेंगी या नहीं, वो वहीं पर खत्म हो जाएंगे। बहरहाल आज के डिस्कशन को यहीं पर खत्म करते हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को ये दलील, ये जिसको बुरहाने वजूब और इम्कान कहा जाता है, बुरहान वजूब और इम्कान कहा जाता है, ये आप लोग को मुकम्मल तौर पे समझ में आ गया हो। बहुत डिटेल्ड और बहुत तफसीली बुरहान है और इसके पुश्ते पर्दा बहुत तफसीली डिस्कशन है, लेकिन इसको मैंने बहुत ही सादे अल्फाज में आपके सामने बयान कर दिया। अगर आप लोग चाहें इसमें डिटेल जाकर पढ़ें तो यकीनन आप जाकर सर्च करें, मिसाल के तौर पे alislam.org करके जो वेबसाइट है उसके ऊपर जाकर आप लोग इंग्लिश आर्टिकल्स और इंग्लिश बुक्स को ढूंढ सकते हैं कि जिसमें आकर बुरहान वुजूब इम्कान के नाम से जाकर इसके ऊपर मजीद स्टडी कर सकते हैं आप इंशाल्लाह। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अब अगर कोई सवाल है तो आप लोगों के पास टाइम है तकरीबन 10 मिनट का, आप लोग अपने सवाल कर सकते हैं।
सलाम अलैकुम मौलाना साहब, ये मेरा एक सवाल था। जैसे आपने अभी मटेरियलिस्टिक लोगों के लिए दलील बताई, तो ये जो डार्विन वाला ओरिजिन ऑफ स्पीशीज है, इसके अगेंस्ट में हम क्या दलील दे सकते हैं? वेरी गुड क्वेश्चन। मैं चाहूंगा कि उन दोनों सवालों को यहाँ पर डील कर लूँ, अगर आप लोग चाहें, डार्विन के हवाले से भी और बिग बैंग थ्योरी के हवाले से। देखिए, यहाँ पर एक की पॉइंट है। पहली बात तो ये है कि डार्विन और बिग बैंग थ्योरीज जो हैं, खुद वेस्टर्न साइंटिस्ट और स्कॉलर्स के जरिए से भी अब एक्सेप्टेड नहीं, यानी वो लोग अब इसको एक लेजिटिमेट और एक लीगल और कह सकते हैं एक रैशनल थ्योरी नहीं मानते। लेकिन इनकेस अगर कुछ लोग हो कि जो आकर इसको सपोर्ट करें, इसको जस्टिफाई करें, तो इसका आंसर ऐसे है, अल्लाह ताला ने इंसान की खिलकत के हवाले से मुकम्मल तौर पे एक तरीका बताया कि देखिए अल्लाह ताला ने इंसान को खल्क किया है। ये भी हमें पता है। देखिए, मैं ये जो बात आपसे डिस्कस कर रहा हूँ, इसको आप लोग इस तरीके से लें कि एक मिनट, मैं दूसरे अकाउंट से भी आ गया हूँ इसके ऊपर, ताकि मैं लैपटॉप पे आप लोग के चैट्स को भी पढ़ सकूँ। अगर कोई सवाल पूछना चाहे तो लिख कर भी पूछ सकते हैं, सेंड टू एवरीवन आप लोग कीजिएगा, ताकि मुझे दूसरे अकाउंट से दिख जाए। अब अल्लाह ताला ने आकर जिस वक्त इंसान को बनाया है, तो उस वक्त आकर फरिश्तों ने एतराज किया कि जमीन के ऊपर दूसरे लोग भी थे पहले, कि जिन्होंने आकर खून खराबे किए, जिन्होंने आकर बहुत सारी जुल्म किए, अल्लाह ताला क्या तू चाहता है कि फिर एक इंसान बनाए? तकरीबन यही लह जाए फरिश्तों का। इसका मतलब ये कि जमीन के ऊपर ऐसा नहीं है कि पहले से कुछ चीजें नहीं थी, बहुत सी ऐसी चीजें थी कि जो लिविंग बींग्स थी, कि जो इंसान से मिलती जुलती भी थी। लिहाजा अगर हम ये तसव्वुर करें कि इंसान की खिलकत हत्ता किसी और लिविंग बींग से अपग्रेड होके यहां तक के पहुंची है, हमें कोई इसके ऊपर इनकार अगर करना चाहे तो जरूरी नहीं कि इनकार किया जाए। अल्लाह ताला की कुदरत है, अल्लाह चाहे तो इस तरीके से बना सकता है। पॉइंट यहां पर है, आप ये फरमा रहे हैं कि ये जो अपग्रेड हुआ है ये खुद ब खुद हो गया है। अगर खुद ब खुद अपग्रेड हो रहा होता तो आज क्यों नहीं हो रहा है? आज का बंदर क्यों नहीं इंसान बन रहा है? आज का गोरिल्ला और चिंपैंजी क्यों नहीं इंसान बन पा रहा है? एक साल, दो साल, दस साल, दस एक मिलियन साल, दस मिलियन साल, अरे जितनी हिस्ट्री रिकॉर्डेड है उसके अकॉर्डिंग कोई एक बंदर तो इंसान बनना चाहिए था। अब जब नहीं बन पा रहा है, दैट मीन्स कि ये चीज जो आप क्लेम कर रहे हैं, इन केस अगर हम आपका क्लेम मान भी लेते हैं, तो एक पॉइंट है, एक बीच में कड़ी है कि जो आप मिस कर रहे हैं। वो कड़ी ये है कि वो जात कि जिसने आकर उस पहले वाली मखलूक को इंसान में तब्दील कर दिया, वो जात उसको आप मिस कर रहे हैं। आप ये नहीं बता पा रहे कि किसने ये काम किया है। हम ये कह रहे हैं कि वो जात अल्लाह ताला की जात। आप नहीं मान रहे हैं कि अल्लाह ताला ने मिट्टी मंगवाई, फरिश्तों के जरिए से इंसान का पुतला तैयार किया, उसके अंदर रूह होगी, ना मानिए। आप ये बताइए क्यों आज का बंदर जो है वो अपग्रेड नहीं हो रहा है, आकर वो इंसान नहीं बन पा रहा है? आपके पास कोई जवाब नहीं है। जब जवाब नहीं है तो आप हमारा ये पॉइंट सुन लीजिए कि वो जात के जिसने आकर इसको अपग्रेड किया, वो अल्लाह ताला की जात, इसको आप मिस कर। आ जाते हैं किसके ऊपर? बिग बैंग थ्योरी के ऊपर। आप कह रहे हैं कि भाई दुनिया नहीं थी पहले, कुछ गैसेस थी, चले हमने मान लिया ये दुनिया कुछ गैसेस थी, लेकिन आप कह रहे हैं कि ये गैसेस एकदम से आपस में टकरा गई और एकदम से सब कुछ बन के आ गया। क्यों आज की गैसेस आपस में नहीं टकरा रही? क्यों आज के जितने भी प्लैनेट्स हैं वो आपस में नहीं टकरा रहे? क्यों जब तक के हमारी तरफ से कोई मिसमैनेजमेंट नहीं हो रहा है यूनिवर्स के अंदर, तब तक कि कोई बहुत बड़ा वो वजूद में नहीं आ रहा है, कोई प्रॉब्लम वजूद में नहीं आ रही? सवाल वहां पर पलट यही होता है कि आप बिग बैंग को बता रहे हैं, आप बता रहे हैं कि एक ब्लास्ट हुआ है, लेकिन इस ब्लास्ट का जो कॉज है उसको आप नहीं बता रहे। हम ये कहना चाह रहे हैं कि आप कह रहे हैं कि आप कह रहे हैं कि ब्लास्ट के नतीजे में वजूद में आ गई दुनिया, चले मान ली, लेकिन वो ब्लास्ट किसने किया? कौन है वो जात के जो इन गैसेस को एक दूसरे के करीब लेकर आ रही है? क्योंकि देखिए कुरान के अंदर जो आयतें हैं उसके ऊपर अगर गौर किया जाए तो इसमें से ये बात निकाली जा सकती है कि पहले कुछ गैसेस थी, मिसाल के तौर पर सूरह दुखान के अंदर
जो आसमानों को गैसेस का यानी दुखान का अनुमान दिया गया, दुखान का मतलब धुआं होता है, लेकिन बहरहाल गैस भी धुएं से मुशाबे है, मिलती जुलती है, सिमिलर है। या मिसाल के तौर पे अल्लाह ताला ने जो जमीन और आसमान को क्रिएट करने का जो टर्म यूज किया है कुरान के अंदर वो फतकनाहुमा है। फतकनाहुमा, फत का मतलब होता है किसी चीज को जुदा करना एक दूसरे से, यानी आपस में पहले ये मिले हुए थे, अल्लाह ताला ने इनको, अल्लाह ताला कह रहे हैं फतकनाहुमा, हमने उनको अलग किया। दैट मीन्स कि ये कुछ गैसेस थी आपस में मिली हुई थी, एकदम से एक ब्लास्ट हुआ, एकदम अलग हो गई। पॉइंट क्या है, अल्लाह ताला कह रहे हैं हमने अलग किया है। अल्लाह बता रहे हैं मैं हूँ वो खालिक, मैं हूँ वो जात के जिसने आकर इस गैस को अलग किया है। वो कह रहे हैं कि नहीं, बिग बैंग थ्योरी अपने आप से, हम भी कहना चाह रहे थे अपने आप से अगर है तो एक बार कैसे, क्यों बाद में दोबारा नहीं हो रही है, क्यों बार बार नहीं हो रही है? अगर बार बार नहीं हो रही है दैट मीन्स कि उधर एक इंसान, एक जात थी कि जिसने आकर इस पथ को अंजाम दिया, जो अल्लाह ताला कह रहा है कि फपत अपना हुमा, हमने उनको एक दूसरे से अलग किया है। और ये उसका जवाब है कि वो थ्योरीज एक क्रक्स ऑफ द प्रॉब्लम, एक जो कह सकते हैं जो मेन पॉइंट है उनके आर्ग्यूमेंट का, उसको मिस कर रहे हैं कि ये इसका कॉज क्या है जो आप बता रहे हैं। अगर नहीं है तो आज क्यों नहीं हो पा रही ये चीज, अगर विदाउट कॉज है तो आज क्यों नहीं हो पा रही। जज़ाकुमुल्लाह। आगे सवाल पूछा गया, व्हाई अल्लाह क्रिएट करते हैं, व्हाट वाज द नीड? देखिए, अल्लाह ताला ने क्यों तमाम लोगों को खल्क किया है, इस दुनिया को खल्क किया है, इसके पीछे बहुत सारे आर्ग्यूमेंट्स पेश किए जा सकते हैं। पहला पॉइंट ये है कि अल्लाह ताला ने, जो हदीस कुदसी हम लोग के पास मौजूद है, कि अल्लाह ताला अपने आप को पहचानवाना चाहता था, इसलिए अल्लाह ताला ने इंसानों को या इस तमाम चीजों को खल्क किया। लेकिन अगर मैं आपसे ये कहूँ कि जिसने भी सवाल किया है उनसे मैं, एक सपोज आपका नवासा या आपका पोता अभी दुनिया में नहीं आया होगा, आई सपोज कि ऐसा ही होगा, किसी बुजुर्ग ने सवाल नहीं किया होगा, आपका पोता या नवासा या पर पोता या पर नवासा अभी दुनिया में नहीं आया, क्या वो पर नवासा कि जो अभी दुनिया में नहीं आया है वो आपसे पूछ सकता है कि आपने क्यों मुझे अभी तक के नहीं बनाया है? क्या वो पूछ सकता है? क्या वो आपसे पूछ सकता है कि आप क्यों मुझे बनाने का प्लान रखते हैं? पर इंसान ये प्लान अपने जहन में रखता है कि उसकी नस्ल आगे बढ़ेगी। क्या वो अभी आपसे क्वेश्चन कर सकता है कि आप क्यों अपने जहन में मुझे आगे बनाने के प्लान से हैं, क्यों अपनी नस्ल आप आगे बढ़ाना चाहते हैं? पूछ सकता है? नहीं पूछ सकता है। लिहाजा जो चीज अभी वजूद में नहीं आई है वो चीज आपसे कुछ नहीं पूछ सकती है। जो इंसान, जो चीजें अभी वजूद में नहीं आई हैं, वो आकर अल्लाह ताला को हाँ और ना में जवाब नहीं दे सकती हैं। आज जब हम वजूद में आ गए हैं तब हम पूछ सकते हैं, अल्लाह ताला तूने मुझे क्यों बना दिया था, मुझे ना बना था, मुझे दिल चाह रहा था कि मैं ना बनूं, ये इंसान नहीं कह सकता है क्योंकि वो था ही नहीं जो बताया कि मेरा दिल क्या चाह रहा था क्या नहीं चाह रहा था। अब जब अल्लाह ताला ने उसको वजूद अता कर दिया है तो वो अपने इख्तियार से ये बात कह दे रहा है। तो पहला पॉइंट तो ये हो गया। दूसरा पॉइंट ये है कि अल्लाह ताला अगर ना बनाता तो लोग एतराज करते कि क्यों नहीं बनाया, मतलब कोई होता नहीं एतराज करने के लिए, लेकिन एतराज यहाँ पर लेजिटिमेट हो सकता था, क्यों तुझे, तू मुझे नहीं बना रहा है, तू मुझे बनाता ताकि मैं कमाल तक के पहुंच के दिखाता, ये दूसरी बात है। तीसरी बात है कि अल्लाह ताला की सिफात में से है या दाइम अल फ़ज़्ल अल बरिया, ऐ वो ज़ात के जो हमेशा फजल करता है, बख्शिश करता है, देता है। अल्लाह ताला की सिफात में से है कि वो राज़िक है, अल्लाह ताला की सिफात में से है कि वो बाज़िल है, बज़ल करता है, अल्लाह ताला की सिफात में से है कि जिसके पास या ज़लजूद, ये जो जवाद है उसके पास अता और बख्शिश है। अब आप बताइए अगर कोई मरज़ूक नहीं है तो रिज़्क किसको दिया जाएगा? अगर कोई रिज्क लेने वाला ना हो तो अल्लाह ताला रिज्क किसको देगा? अल्लाह ताला की सिफात का तकाजा ये था कि अल्लाह ताला उन सिफात के ज़िम्न में कुछ ज़ात को, कुछ लोगों को, कुछ मखलूकात को खल्क करे और उनके ऊपर अपनी बख्शिश और अपनी बज़ल, अपना रिज्क अता करे। अल्लाह ताला का रिज्क क्या है? अल्लाह ताला का रिज्क जो है जन्नत की सूरत में। लेकिन ऐन हाल जब अल्लाह ताला अपना रिज्क जन्नत की सूरत में लोगों को देना चाह रहा है, अल्लाह ताला साथ ही साथ उसकी अदल का तकाजा भी ये है
कि जब वो बांटना चाह रहा है तो सब लोगों को अगर ऐसे ही बांट देगा तो उसकी अदल और इंसाफ इस बात का तकाजा नहीं रखती है, लिहाजा बांटने के लिए कोई क्राइटेरिया चाहिए, क्राइटेरिया के लिए एग्जाम और इम्तिहान चाहिए। और जब इम्तिहान बना रहा है तो जाहिर सी बात है कि जो इम्तिहान में बेहतर नंबर लेके आएगा उसको बेहतर रिज्क मिलना चाहिए, बेहतर बख्शिश मिलना चाहिए, जो कम नंबर लेकर आ रहा है उसको कम मिलना चाहिए। और जो इस फैसिलिटी का गलत इस्तेमाल कर रहा है तो इसी इंसाफ का तकाजा ये है कि उसको सजा भी मिलनी चाहिए। तो लिहाजा ये तमाम की तमाम चीजें अल्लाह ताला की जात से ताल्लुक रखती हैं। अब आप कहें कि ठीक है, अब मकसद क्या है, अल्लाह ताला ने इंसान को जो खल्क किया है वो इन सब प्रोसीजर्स के अकॉर्डिंग खल्क किया है, मकसद क्या है, अल्लाह ताला का कुर्ब मकसद है। अगर आप जन्नत को अल्लाह ताला से सबसे करीब मानते हैं तो वो मकसद है, अगर उसके बाद रिज़वान मिन अल्लाह को करीब मानते हैं तो वो मकसद है। यहाँ तक के पहुंचने का क्या तरीका है, अल्लाह ताला ने उसके लिए रिसालत और विलायत को रखा है, उस विलायत के हमराह एक दीन भेजा है कि जिसको फॉलो करके हम लोग वहां तक के पहुंच सकते हैं। किसी भी कंपनी में, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में एक लॉन्ग टर्म विजन होता है कि जिसका कोई टाइम लिमिटेशन नहीं होता है। कुछ गोल्स होते हैं कि जो इंसान कहता है 2025 तक क्या हमें यहाँ पहुंचना है, 2030 तक क्या हमें यहाँ पहुंचना है, किसी भी कंपनी में जाए वो लोग इस तरीके से बताते हैं। और कुछ माइलस्टोन्स होते हैं कि जो बहुत ही छोटे टाइम के होते हैं, 6 महीने बाद हम लोग को ये करना है, 1 साल बाद ये करना है, 2 महीने बाद ये करना है। तो लिहाजा आप अगर देखें तो ये पूरी की पूरी सैर आपके लिए कुछ माइलस्टोन्स बताएगी, आपको क्यों खल्क किया गया। हम अल्लाह ताला कहेगा कि वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, ये एक क्या टाइम बाउंडेशन वाला गोल है। इबादत में क्या करेगा, इबादत में माइलस्टोन्स रख दिए हैं, एक इबादत नमाज पढ़नी है हर दिन, एक इबादत आपको जुमे की नमाज पढ़नी है हर हफ्ते, एक इबादत आपको साल में एक मरतबा करनी है, नमाज ईद पढ़नी है, उम्र भर में एक मरतबा हज करना है, हर साल एक मरतबा खुम्स देना है, ये करना है वो करना है, ये क्या है माइलस्टोन्स हैं। ओवरऑल ये गोल क्या है, इबादत का गोल है। ऐसे ही बहुत सारे और गोल्स हैं, उन सबको तय करके आखिरी विजन क्या है कि अल्लाह ताला से सबसे करीबी जो मकाम है वहां तक पहुंचना है, अल्लाह आपको वहां पर देखना चाहता है। और उस सब के लिए वहां तक पहुंचाने के लिए अल्लाह ताला की जात का तकाजा ये है कि वो आपके लिए खल्क अंजाम दे, आपके लिए सारी चीजों को आपके लिए फैसिलिटेट करे, और देन आपको इख्तियार अता करे, क्योंकि आप इंसान हैं, आप फरिश्ता नहीं हैं, आप जानवर नहीं हैं, और इस इख्तियार से आप उस फाइनल डेस्टिनेशन तक के पहुंचे। उम्मीद है कि आपको उस सवाल का जवाब मिल गया होगा जो आप। अच्छा सचिन, रहा बहुत से ऐसे सवालों का जवाब मिल गया जो यूजुअली नॉन मुस्लिम्स के साथ डिस्कशन होते हैं, इस करते हैं इन अ लॉजिकल वे अंडरस्टूड बाय ऑल। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, जी अल्लाह ताला ने जैसे आपको खल्क किया है वैसे बहुत सारी दूसरी मखलूकात को खल्क किया है। और बहुत सारी हदीसों से समझ में आता है कि इंसान अगर ये समझता है कि वही इंसान है, ना सिर्फ प्लैनेट्स, जितने हमें जो यूनिवर्स दिख रहा है, ऐसे न जाने कितने यूनिवर्स को अल्लाह ताला ने पहले खल्क किया और न जाने कितनों को और जाके खल्क करेगा। क्योंकि यादाइम अल फ़ज़्ल अलल बरिया है, ये सर्कुलेशन कभी खत्म नहीं होने वाला है, हो सकता है कि हमारे लिए कयामत बर्पा हो जाए। यहाँ पर टाइम की कोई बात ही नहीं है, टाइम हमारे लिए है, टाइम क्योंकि दुनिया का सर्कुलेशन का नतीजा निकल रहा है 24 घंटा, और 24 घंटा महीना बनाता है, महीना साल बनाता है, साल बनाकर आपके लिए टाइम बना रहा है। जहां पर टाइम ना हो वहां पर तो खाली स्टेट्स है, वहां पर टाइम नहीं है, घंटे नहीं है, साल नहीं। लिहाजा ये जो सर्कल है ये इसकी ना कोई इंतहा है ना कोई इब्तिदा है, ये लामहदूद है और ये इटर्नल और अनलिमिटेड है। इसको समझने के लिए आपको कुछ देर बैठकर अपने आप को ये लिमिटेशंस को अलग करके रखना पड़ेगा। देखिए टाइम क्या होता है, टाइम ये सेकंड्स चल रहे हैं, घंटे चल रहे हैं, घड़ी चल रही है, ये टाइम इसका एग्जैक्टली माना क्या है, इसको उठा के रखिए एक मिनट के लिए। अगर आप स्पेस पे चले जाएंगे तो क्या आपके लिए टाइम ऐसे ही बचेगा, क्या वहां पर आप घड़ी देख पाएंगे, वहां पर कोई घड़ी नहीं है स्पेस के अंदर। अर्थ के सर्कुलेशन से वहां की घड़ी चले वो अलग बात है, वो तो इंसान क्योंकि अर्थ से उठ के जा रहा है इसलिए वो मजबूर है कि अर्थ से कांटेक्ट में रहना है, उसको जमीन से कांटेक्ट में रहना है, लिहाजा वो बताए कि अभी जमीन के अंदर ये चल रहा है वो चल रहा है। नहीं, आप बताएं, हम लोग 2021 में हैं,
क्या 2021 से पहले दुनिया नहीं थी? 2021 साल से पहले दुनिया नहीं थी? दुनिया थी। 2021 साल जनाब ईसा से हो रहे हैं इस वक्त के। क्या 1442 में जो हम लोग हैं 43 में एंटर होंगे, इससे पहले क्या कोई इस्लाम और मुस्लिमीन नहीं थे? नहीं थे। हिजरत रसूल खुदा से इतना साल हो रहा है, मिलियंस मिलियंस साल गुजर चुके हैं दुनिया को। बहरहाल तो अल्लाह आपने जो सवाल किया था कि अल्लाह ताला ने एक्स्ट्रा प्लैनेट्स क्यों बनाए हैं, जिस तरीके से अल्लाह ने अर्थ बनाई है, जमीन बनाई है, इस तरीके से वहां पर कुछ दूसरे मखलूकात रखे और ऐन मुमकिन है इंसानों के लिए वहां पर कुछ दूसरी फैसिलिटीज रखी है, उन फैसिलिटीज तक के पहुंचने के लिए इंसानों को अक्ल अता की है और इसी जैसे बहुत सारे दूसरे यूनिवर्स अता किए हैं। अभी इंसानों ने हत्ता पूरे प्लैनेट्स को डिस्कवर भी नहीं किया है, जब तक कि हम लोग को ये भी नहीं पता है कि हमारे यूनिवर्स में कहाँ तक की क्या है। अभी देखें कितने ऐसे यानी स्टडीज हैं जिसके अंदर बताते हैं कि आप 2000 ईयर्स चल के जाएंगे तो आप पता नहीं ब्रूनो 2 तक ये पहुंचेंगे। एक नया प्लैनेट है कि जहां पर 2000 लाइट ईयर चल के आप जाएंगे तो वहां पहुंचेंगे, वहां पर भी पानी है, वहां पर भी ऑक्सीजन है, वहां पर लाइफ बिल्कुल दुनिया की तरह है, वगैरह वगैरह। स्टडी करते जाइए करते जाइए, आप देखिए अल्लाह ताला ने क्या क्या बनाया है और आप क्या अपनी पूरी जिंदगी में या पूरी कायनात वहां तक के पहुंच भी पाएगी या नहीं पहुंच पाएगी। पर हर एक को अपने खास मकसद के लिए अल्लाह ताला ने, उम्मीद है यहाँ तक के आप लोगों के लिए काफी कुछ बातें क्लियर हो गई होंगी। जजाकुमुल्ला, आप बाकी बातों को अगले हफ्ते के लिए रख दीजिए इंशाल्लाह। जी जजाकुमुल्ला, अब यहीं पर मैं आपके सेशन को खत्म करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हेलो, अस्सलामु अलैकुम। खुदा हाफिज़। बहुत शुक्रिया आपका और सारे पार्टिसिपेंट का भी बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने, और मैं गुजारिश करूंगा पार्टिसिपेंट्स से, जैसे कि अब और पिछले दर्स में हम देखते थे और अब दर्स में अल्हम्दुलिल्लाह आप बहुत अच्छे से सवाल जितने भी हैं आगे से पूछ रहे हैं। ऐसे ही मतलब मैं चाहूंगा कि सेशन चले, मतलब आप अपने जो भी सवाल हो, आप हम लोग ने आज़ादी दी है कि आप सवाल पूछ सकते हैं, यहाँ आए समझें अपना वक्त दें और उसको लिटरली वो वर्थ हो उसका ऐसा काम करें कि उसको इतनी अटेंशन दें और उसको सुने। मतलब यही एक रिक्वेस्ट है और जितने भी आपको उससे रिलेटेड सवाल हो जो भी हो आपके पास आगा आपके लिए रहेंगे, वो आपके जवाब दे देंगे। ऐसे क्लियर रही है इंशाल्लाह, आप सबसे गुजारिश है और बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब का। इंशाल्लाह फिर अगले दर्स में मुलाकात होती है, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।